और डीडीसी रामबन के अध्यक्ष डॉक्टर शमशाद शान, डीडीसी खारी गुलशन परवीन और सब डिविजनल मजिस्ट्रेट बानिहाल रिजवान असगर के साथ नचलाना मंडित रोड का जायजा लिया गया और इसके अलावा बाजार खारी में से हुए नुकसान का जायजा लिया गया। मदरसों और कई घरों को भी इस तूफान से काफ़ी बड़ा नुकसान पहुंचा था। किकनाबाद में 3.50 करोड़ की अनुमानित लागत से और यूटी सेक्टर के तहत 1 करोड़ की अनुमानित लागत के साथ काबना बुजला रोड और पीडब्ल्यूडी डिवीज़न बानिहाल के तहत यूटी कैपेक्स के तहत 1.50 करोड़ की लागत से कुमला से चौड़वाड़ा रोड का निष्पादन कार्य शुरू किया गया है और ये सड़क लगभग 5000 की आबादी को कवर करती है।